कांगड़ा की सुंदर घाटी में से होती हुई ये सड़क मंडी पहुंचती है। मंडी एक बहुत बड़ा नगर है। नगर से इस दिशा की ओर कुछ मील चलने के बाद आपको ब्यास नदी दिखाई देगी। मंडी एक प्राचीन और सुंदर नगर है। यहाँ कई भव्य मंदिर हैं। चट्टानों पर खुदाई के सुंदर काम और बाजार के रंगीन दृश्यों ने इस नगर की सुंदरता और बढ़ा दी है। पंडू में ब्यास नदी को पार कर ये सड़क ऊंची चट्टानों और पहाड़ियों के बीच में से होती हुई नदी के साथ साथ आगे बढ़ती चली जाती है।